पहले मैं बेनती करूं जो बहुत देर से बैठे हुए हैं सरदार प्रेम सिंह जी टना जी जो नगर पंचायत के अभी, अभी अभी अध्यक्ष बने हैं उनको बधाई भी है और जहां से जो सेवा करके आप एक्स टीचर हैं जो पूर्व टीचर हैं सरदार दीप सिंह जी सुवर्ण सिंह जी और भी उनके साथी तो सभी बैठे अब मैं बेनती करके खेमा जाचना कर रहा हूं आपसे कि जिसने जैसा परमात्मा को अनुभव किया वैसा ही उसका नाम रख दिया प्रतपालक अगर उसने प्रतपालना की है तो हमने कहने शुरू कर दिया परमात्मा प्रतपालक हरियाली दे दी तो हरी हरी कहना शुरू कर दिया भी परमात्मा सबको हरा भरा करता है ठाकुर है मुरारी है तो ऐसे व्यंत नाम है मैं जो निवेदन करने वाला था आपसे कई बार बच्चे क्या करते हैं कॉपी पे लिख देते हैं राम अल्लाह हमारे पे कृपा करना तो बोर्ड की कॉपी में क्या कभी दूसरी एग्जाम वाली किसी कॉपी पे मत ऐसा लिखा करो कभी ऐसा मत लिखना नहीं उसको हृदय में लिखना है हृदय में हृदय में लिखो कॉपी पे राम लिख दो कृष्ण लिख दो भगवान लिख दो वो नहीं वो गलत है उसके नंबर कट जाते हैं बल्कि जुड़ते नहीं है कई बार बच्चे लिख देते हैं के पीछे जा आगे, भगवान कृपा करना राम जी मुझे पास कर देना ऐसा नहीं उसपे कुछ नहीं लिखना केवल क्वेश्चन का आंसर देना है तो उसमें जो भगवान का नाम है परमात्मा का नाम है उसको अपने हृदय में रखना है तो जब कॉपी मिले अपनी सीट पर बैठो वहाँ पर बैठ करके जो मुसलमान बच्चे हैं वो अल्लाह अल्लाह ला इला मोहम्मद रसूल अल्लाह पढ़ के वहाँ पर कापी को पकड़ो और बैठो समझ आई आपको मुसलमान बच्चे क्या पढ़े ला इला मोहम्मद रसूल अल्लाह इसको पढ़ के काफी पकड़ो अपने हाथ में जो हिंदू बच्चे हैं वो राम को याद करें गायत्री मंत्र जिनको आता वो पढ़ें जो सिख बच्चे हैं वो पढ़े सतनाम श्री वाहिगुरु या एक ओंकार सतनाम करता पुरख ये मूल मंत्र पढ़े ऐसे पढ़ के फिर अंदरे अंदर अंदर अरदास कर लो एक सेकंड में एक सेकंड में अरदास कर लो भगवान वाहिगुरु गुरु, गुरु पातशाह कृपा करना कापी मिल गई या पेपर मिलने वाला आप सदबुद्धि बख्शिश करना ये अरदास अंदर अंदर करनी है जे कॉपी पे लिखनी नहीं है तो गुरु महाराज कृपा करें समा हो चुका है सभी बच्चों का धन्यवाद स्टाफ का धन्यवाद टीचर साहबानों का धन्यवाद माता पिता बच्चों के पहुंचे हैं और गुरु नानक बाल का इंटर कॉलेज से स्टाफ पहुंचा है टीचर साहबान प्रिंसिपल साहबान और बच्चों के माता पिता पहुंचे हैं पूर्व टीचर साहबान पहुंचे हैं गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के सभी अहदेदार पहुंचे हैं सभी को जिया कहते हुए अंत में यही अरदास है गुरु पातशाह सभी बच्चों का जो आप जी ने रक्षा करनी भविष्य जो है वो सुनहरा बनाना सुनहरी भविष्य बनाना है प्रगति और तरक्की बख्शिश करनी है बच्चे पास हो के देश की सेवा समाज की सेवा के लिए जाएं और अपने माता पिता को भी सुख दें समाज को सुख दें इसी अरदास के साथ व्यंत सत्कार आप जी की तरफ से आया है बहुत बहुत आप जी का धन्यवाद गुरु महाराज हाजरी प्रवान करेंगी इससे पहले मैं आपसे जो हिमा जाता हूँ और जो प्रिंसिपल साहब और सम, जो समूचे स्टाफ की तरफ से हुक्म लगा है स्टेज की संचालन करने का तो उसी के तहत मैं अपने प्रवचनों को किमा जाचना करता हुआ जहाँ संकोचता हूँ और आप मुझे क्षमा करें वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह इससे पहले मैं तो मैं बेनती करूंगा कि बहुत ही सत्कार जो जो नगर पंचायत के जो अध्यक्ष बने हैं ठीक ठीक तो सरदार प्रेम सिंह जी करुणा जी वो आएंगे ਮੰਚ ਪਰ ਔਰ ਬੱਚੋ ਕੋ ਆਪ ਆਪਣੇ ਪਰਚਨੋ ਦੁਆਰਾ ਵਿਚਾਰ ਰੱਖੇਗੇ ਆਪ ਸਰਵਨ ਕਰਿਏ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ